गाइस आपके लिए लाया हूँ एक नया सिरप। ये नया है, यूट्यूब पे नहीं है, ये मैं यूट्यूब पे डाल रहा हूँ। ये कफ सिरप है हर्बल का, आइमुकोफ सिरप है ऑप्टो लिमिटेड फार्मास्यूटिक्स का, 20 जड़ी बूटियों का नए डॉक्टरों का फार्मूला। ये बलगम उनको निकाल देता है। जड़ी बूटी है, तुलसी है, लौंग है, अजवाइन है, सब हल्दी हुनी है, सातु मिला हुआ है। 2 चम्मच पानी, 2 चम्मच दवाई गुनगुना करके पीना है, गड़ाड़े करके। फिर 3 में आपको रिजल्ट मिल जाएगा। इसका MRP 75 रुपये, 80 रुपये के दे देंगे आपको छूट उठ करके। ये बढ़िया सिरप है। इसके साथ एंटीबायोटिक भी ले सकते हो आप। एंटीबायोटिक में है 6 एलमॉक्स, ये एंटीबायोटिक ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं करेगा। धन्यवाद।